घरेलू नुस्खा, जैसे कि छोटे बच्चे सर्दियों में बहुत ज़्यादा खांसी से परेशान हो जाते हैं, ये मैं दादी नानी के ज़माने का घरेलू नुस्खा लेके आए हैं। आप ये देख सकते हैं, ये हम 5 से 6 ये लहसुन की कलियां लिए हैं, इसको छील करके हमने लिए हैं। ये 1 चुटकी हींग है और ये आधा छोटा चम्मच अजवाइन और 1 चुटकी नमक। तो ये हम क्या किए हैं कि गैस का फ्लेम आप देख सकते हैं मैंने ऑन कर दी हूँ और ये तवा रख दी हूँ, इसलिए कि ये तेल जल्दी से जलेगा नहीं, धीरे धीरे पकेगा। ये सरसों का तेल है, मस्टर्ड ऑयल जिसे बोलते हैं। इसी में हम ये हींग डाल देंगे और ये अजवाइन और ये लहसुन और इसी में ये नमक। अब सारी चीज़ें अच्छे से पक गया है। अब इस तेल को थोड़ा ठंडा कर लेंगे और बच्चों के हाथों के हथेली और पैर के तालू पे और सीने पे इसको मालिश करेंगे, इससे काफ़ी अच्छा राहत मिलेगा।